Good morning, my dear students. How are you all? I hope you all are doing great. Okay, students, today we are going to do a new concept, new topic, adjectives and degrees of comparison. This is the most important topic in your grammar. Okay? Adjectives, first of all, what are the adjectives? Adjectives kya hote hain? अब कोई शॉर्ट है, कोई टॉल है, कोई चीज़ बिग है, कोई चीज़ स्मॉल है, ठीक है, कोई ऑनेस्ट है, कोई नॉटी है. ऑल दीज वर्ड्स आर डिस्क्राइबिंग वर्ड्स और एडजेक्टिव्स. कि ये सारे वर्ड्स किसी चीज़ को या किसी पर्सन को डिस्क्राइब करते हैं. द ताजमहल इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल मॉन्यूमेंट. तो ब्यूटीफुल जो है वर्ड वो ताजमहल को डिस्क्राइब कर रहा है. My mother is a very nice lady. तो nice क्या है? Adjective. Okay. Words that describe a noun or a pronoun are called adjectives. जो भी words किसी noun या pronoun को describe करते हैं, that words are called adjectives. Nouns हमने किए हैं, the name of a person, place or a thing, and pronouns, which words we are using at the place of noun. Fine? He has three sisters. Sister is my noun and three is my describing words. Shalini wore a new dress. Now the new word is describing the word dress and dress is noun. She has a blue pen. Blue is my describing word. Rohan is a good boy. Okay. The next one is, these are very simple examples. These are very simple examples. अब आप fifth standard में हो गए हो तो थोड़ा कुछ extra भी करते हैं हम, ठीक है? But the condition is, you have to listen to me very carefully. If you really want to understand the concept. Otherwise, आपके लिए इतना बहुत है. लेकिन अगर आपको grammar पूरी clear करनी है, तो आप पूरा video देखो. Adjectives are usually placed before nouns, but sometimes they may be placed after nouns as well. हम definition पे नहीं जाते पहले, ठीक है? हम definition को बाद में read करेंगे, examples के बाद. क्योंकि अभी मैं just आपको read करके बताऊंगी, आपको समझ में नहीं आएगा. But when I will tell you examples, you can easily understand. Ragini is a creative person. फर्स्ट लाइन में मेरा क्या था? एडजेक्टिव्स आर यूजुअली प्लेस्ड बिफोर नाउन्स. कि मैक्सिमम जो हैं एडजेक्टिव्स वो नाउन से पहले यूज होते हैं हमारे. पर्सन क्या है? नाउन. क्रिएटिव क्या है? एडजेक्टिव. तो ये मेरा नाउन से पहले आया है एडजेक्टिव. और मैक्सिमम ऐसे ही होता है. नाउ लेट्स सी, दैट गर्ल इज क्रिएटिव. अब मेरा गर्ल नाउन तो पहले आ गया और एडजेक्टिव बाद में है. I have used adjective after noun. They may be placed after nouns as well. कभी कभी situation ऐसी होती है tenses में, sentences में, कि adjective जो हैं वो noun के बाद भी आ सकते हैं. So remember this thing. Circle the adjectives of the underlined nouns. Ripe mangoes are delicious. Ripe Delicious. अब ये मेरा नाउन से पहले आया है. लुक एट द एग्जाम्पल्स वेरी केयरफुली. द होली रिवर गंगा इज वेरी पॉल्यूटेड नाउ. होली कैसी है? पवित्र है नदी. होली रिवर गंगा एंड पॉल्यूटेड. दीज बोथ आर माई एडजेक्टिव्स. दैट कार इज ब्यूटिफुल. ब्यूटिफुल क्या है? मेरा एडजेक्टिव जो कि कार को डिस्क्राइब कर रहा है. फाइन. Now move forward. Adjectives, the kinds of adjectives. ये थोड़े थोड़े ना similar होते हैं. आपने pronouns किए होंगे, उसमें भी demonstrative था, interrogative था, possessive था, ठीक है? तो ये थोड़े थोड़े similar भी हैं. तो आपको ज़्यादा problem नहीं आएगी जब आपको ये करने के लिए आएंगे, ठीक है ना? हमारे adjectives होते हैं quality. Quality means कि कोई ऑनेस्ट है, कोई ब्रिलियंट है, इंटेलिजेंट है, नॉटी है, वाइज है, ठीक है? तो जो हमारी क्वालिटी को डिस्क्राइब करते हैं. क्वांटिटी. क्वांटिटी
यानी कोई चीज़ कितनी क्वांटिटी में है। नंबर, नंबर्स यू नो, 1 kg, 2 kg, 3 kg, 4 kg। पोजेसिव, इंटरोगेटिव, डेमोन्स्ट्रेटिव। डेमोन्स्ट्रेटिव जैसा हमने प्रोनाउन में किया था कि जो किसी चीज़ को, पर्टिकुलर चीज़ को पॉइंट आउट करते हैं। इंटरोगेटिव क्वेश्चन, पोजेसिव कि जब हमें बताना होता है कि चीज़ किसकी है। ओके, फर्स्ट वी विल डू द एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। An adjective of quality describes the quality of a person or a thing. I have told you before this thing. The bangles are lovely. Bangles kaisi hain? Bahut sundar hai, lovely. So lovely describing word of bangles. The lesson was interesting. He is a brave boy. How is the boy? Brave boy. Aapne kiye the na adjectives, quality ke adjectives. You have done in your 4th standard. Child, childhood. Human, humanity. Yes, we have done kind, kindness, careless, carelessness. So many adjectives we have done in 4th standard. So these are the adjectives of quality, जो किसी की quality को describe करते हैं. Next is our quantity. An adjective of quantity specifies the quantity of a thing. किसी चीज़ को measure करना कि कौन सी चीज़ कितनी क्वांटिटी में है। फॉर एग्जाम्पल्स, गिव मी सम वाटर, सम इज माई एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। देयर इज इनफ शुगर इन द जार, इनफ शुगर। शी एडिड सम हनी टू द मिल्क, सम इनफ, सम। दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। अब आपको डिफरेंस भी मैं बताऊंगी, तो आप ध्यान से वीडियो देखते रहो। नंबर, नाउ वी आर कमिंग टू द एडजेक्टिव ऑफ नंबर। एन एडजेक्टिव ऑफ नंबर टेल्स हाउ मेनी पर्सन और थिंग्स आर मीन्ट। अब क्वांटिटी में हमने ये तो नहीं किया था कितने हैं, ये देखो मैक्सिमम हमने किसके लिए यूज़ किया है, ये सम, इनफ, अनकाउंटेबल नाउंस के लिए। यस, कि जिनको काउंट नहीं किया जा सकता, तो उनको कैसे काउंट करते हैं, सम, इनफ, ठीक है। और ये नंबर एडजेक्टिव्स कौन से हैं जिनको हम नंबर्स में काउंट कर सकते हैं, कि हाउ मेनी पर्सन्स और थिंग्स आर मीन्ट। ही हैज़ वन बॉक्स, सो वन। सेवरल पीपल गॉट इनटू द ट्रेन, नाउ सेवरल यानी बहुत सारे लोग। सेवरल पीपल got into the train. Some enough is a different thing and several is a different thing. Okay? Several people, यानी बहुत सारे लोग थे। The third seat is empty. Third, ordinal number. These are 40 students in this class. 40. Now students, you are maximum confused in much and many. तो आपको बड़े इजी वे से मैं समझा रही हूँ। वी ऑलवेज यूज़ मच टू इंडिकेट क्वांटिटी। मच हम क्वांटिटी के लिए यूज़ करते हैं एंड मैनी हम नंबर के लिए यूज़ करते हैं। सी एग्जांपल्स, मैनी के एग्जांपल्स हैं ये। दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ मैनी। देयर आर मैनी लेडीज इन द रूम। He attended many customers, यानी जिनको हम काउंट कर सकते हैं, कस्टमर्स को भी काउंट कर सकते हैं, ठीक है, लेडीज़ को भी काउंट कर सकते हैं हम। तो ये many जो है वो जहाँ पे नंबर्स का हम लोग यूज़ कर सकते हैं उसके प्लेस पे यूज़ करते हैं many। And much for quantity, uncountable noun. There is much work. Work क्या है? Uncountable noun. Yet to be completed. There is a much arrangement to be made. कि और भी अरेंजमेंट्स होने चाहिए थे। तो ये अनकाउंटेबल नाउंस के लिए मच जो है वो यूज़ हो रहा है। अब फिर डिफरेंस देखो आप, फ्यू, अ फ्यू, अ लिटल। जिनको ग्रामर अच्छे से क्लियर करनी होगी वो तो इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे, अदरवाइज सम स्टूडेंट्स विल फील कि नहीं ये तो मैम पता नहीं क्या करवा रहे हैं, कि हमें तो समझ ही नहीं आ रहा। एम आई राइट? तो जिनको ग्रामर का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर करना है ये एडजेक्टिव्स का, आई एम श्योर कि वो वीडियो ज़रूर देखेंगे। फ्यू, अ फ्यू, अ लिटल। अब जब इस तरह के सेंटेंस आएंगे देन डेफिनेटली आई विल आस्क
कि ये क्यों है, तब आप मुझसे पूछोगे ना कि मैम ये फ्यू फ्यू कहाँ पे यूज़ होगा, वी आर वेरी कन्फ्यूज्ड, तब फिर मैं आपको बताऊँगी कि वीडियो आपने नहीं देखा। अब जो लिटल है, लिटल वर्ड्स हम यूज़ करते हैं, लिटल वर्ड यूज़ करते हैं हम क्वांटिटी के लिए, फ्यू नंबर के लिए। ध्यान से देखो बेटा, ध्यान से सुनो आप, लिटल क्वांटिटी के लिए, फ्यू नंबर के लिए। नंबर ऑलमोस्ट नन, जो कि बिल्कुल ज़ीरो में आता है, फ्यू कि बिल्कुल जैसे 10 में से 1 or 2% ही प्रेजेंट है, ठीक है, तो उसके लिए हम फ्यू यूज़ करते हैं। अ लिटल ऑलमोस्ट नन, कि अ लिटल भी बिल्कुल ही 1% क्वांटिटी अगर किसी में है। अ फ्यू सम के लिए, यानी कुछ हैं। फ्यू था कि बिल्कुल ना के बराबर, एंड ए फ्यू फॉर सम। सी ही गॉट लिटल हेल्प फ्रॉम हिज फ्रेंड, कि उसको अपने फ्रेंड से तो बिल्कुल ही लिटल हेल्प मिली, यानी बिल्कुल ना के बराबर, कि उसको हेल्प मिली ही नहीं। शी गॉट अ लिटल हेल्प, सम हेल्प, अब उसको थोड़ी सी हेल्प मिल गई, ए लिटल। देवर फ्यू पीपल, देयर वर फ्यू पीपल, फ्यू ऑलमोस्ट नो, कि वहाँ पे अगर 20 लोगों का अरेंजमेंट था तो एक दो ही लोग वहाँ पे आ पाए, सो देयर वर फ्यू पीपल, देयर वर अ फ्यू पीपल, अब यहाँ पे कुछ लोग आए। अ फ्यू यानी कुछ थे, कि अगर सपोज फ्यू और अ फ्यू में डिफरेंस क्या है, सपोज आई एम टॉकिंग अबाउट कि 20 जो लोग हैं प्रेजेंट होंगे, तो फ्यू मीन्स कि उसमें से 2 या 3 ही आए होंगे, ठीक है, और अ फ्यू इट मीन्स कि 10 or 11 तो आए हैं, ठीक है। डेमोन्स्ट्रेटिव, इट्स सिमिलर टू, हमने किए थे ना डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस। डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव इज यूज टू पॉइंट आउट सम पर्सन और थिंग्स, कि हम किसी को पॉइंट आउट करते हैं कि दीज बाइक्स आर नॉट पार्क प्रॉपरली, कि ये बाइक्स, दीज बाइक्स, वी आर पॉइंटिंग आउट द बाइक्स। विच वन विल यू टेक, कि आप कौन सी चूज करोगे, विच वन विल यू टेक, विच कि मैं पॉइंट कर रही हूँ, विच वन विल यू टेक। सच प्लेयर्स ऑलवेज प्ले फॉर द टीम, कि कुछ प्लेयर्स होते हैं जो हमेशा टीम के लिए खेलते हैं, सच प्लेयर्स कि इस तरह के प्लेयर्स, ठीक है, आई एम पॉइंटिंग आउट द प्लेयर्स, तो ये आपको ईजिली क्लियर हो जाएंगे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, पर क्लियर तब होंगे जब आप वीडियो देखोगे। इंटेरोगेटिव प्रोनाउन, आस्क क्वेश्चंस, व्हाट क्वेश्चन डिड द टीचर आस्क, हुज बैट इज दैट, विच बुक इज योर्स, बट यू हैव टू मेक अ डिफरेंस बिटवीन दिस काइंड ऑफ सेंटेंसेज लाइक हेयर विच वन, तो आपने विच देखा सीधा लिख देना इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। यू हैव टू अंडरस्टैंड कि आपसे क्या पूछा जा रहा है। पोजेसिव यानी पोजेशन, अ पोजेसिव एडजेक्टिव्स शो पोजेशन और बिलोंगिंग्स, लाइक हिज पेन इज ऑन द टेबल, आपने किए ना उनमें प्रोनाउंस में भी, हिज हर्स देयर्स योर्स, जो कि एंड में आते थे, लेकिन यहाँ पे हमारे इस तरह भी हो सकते हैं, योर माई योर, ठीक है, हिज पेन इज ऑन द टेबल, योर बाइक इज न्यू, तो आपको इजीली जो प्रोनाउंस होते हैं वो पोजेसिव सोच लो, ठीक है, कि जो हमारे प्रोनाउंस होते हैं वो पोजेसिव होते हैं। हिज पेन इज ऑन द टेबल, योर बाइक इज न्यू, माई कार इज एट द सर्विस स्टेशन, योर बैग्स आर केप्ट इनसाइड, अगर मैं आपको बोलूँगी पोजेशन का मीनिंग्स, जो किसी की चीज़ है, किसी की बिलोंगिंग है, किसी को पॉइंट आउट कर रहे हैं कि ये तुम्हारी है, ये उसकी है, तो इंस्टेड ऑफ मैं आपको इजी वे में बता रही हूँ कि जो प्रोनाउंस होते हैं वो हमारे पोजेसिव एडजेक्टिव्स होते हैं। फाइन, ओके, सो वी हैव डन ऑलमोस्ट आर एडजेक्टिव्स, क्वालिटी डन, क्वांटिटी, नंबर, डेमोन्स्ट्रेटिव, इंटेरोगेटिव, पोजेसिव, दीज आर वेरी इजी। सो यू हैव टू डू योर एडजेक्टिव कंसेप्ट इन योर स्पार्क बुक, ओके, इफ यू विल फेस एनी प्रॉब्लम आई विल सेंड आंसर की, बट दिस टाइम यू हैव टू ट्राई योर ऑन, ओके स्टूडेंट्स, आई होप ये कंसेप्ट आपके लिए इजी रहा होगा, अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है देन डेफिनेटली आई विल हेल्प यू। हैव अ नाइस डे स्टूडेंट्स, बाय बाय।